गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण मानक स्वागत करछि मोजित। तो फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना निजुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण एक खबर भिडियो रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही। तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन वीडियो किंबा न्यूज़ पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक वीडियो पर नजर पकईवा। नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो वीडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखे घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लेटेस्ट अपडेट हेल्पफुल वीडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ वीडियो आणव आपण पाखे पहुँचब सर्वप्रथम। नंबर 1 आसंता 23 तारिख पुरी रे खोलिबा श्रीमंदिर। आसंता 23 रु खोलिबा पुरी श्रीमंदिर तेबे महाप्रभु को दर्शन करेंगे भक्त एवं श्रीमंदिर समेत 23 रु पुरी जिलार समस्त धर्मानुष्ठान खोलिबा तेबे महामारी कटकणा मध्य दर्शन करेंगे भक्त एवं श्रीमंदिर प्रथम पुरीवासी को अग्राधिकार दिया एवं सबु धर्मानुष्ठान खोलने को जिला प्रशासन निष्पत्ति एवं प्रथम जिला भावे पुरी रे खोलिबा श्रीमंदिर एवं एने समस्त को सूचना देते पुरी जिलापाल। तेबे श्रीमंदिर प्रथम पुरीवासी को अग्राधिकार दिया एवं विभिन्न पर्यायर वार्डवासी को दर्शन सुविधा मिल एवं प्रथम 5000 भक्त को दर्शन अनुमति दिया पर स्थिति देखि संख्या वृद्धि करा जिवो। नंबर 2 कमिबो पियाज दर। बजार में पियाज दर वृद्धि को नहीं साधारण खाउटी बेस चिंतित अछंती। तेबे यहां दृष्टि रखी पियाजर आमदानी नियम को कोहल कर केंद्र सरकार एवं केंद्र कृषि और कृषक कल्याण मंत्रालय शर्तमूलक भाव आसंता जनवरी 31 पर्यंत पियाजर आमदानी अवधि को वृद्धि करिसेंती जहाद्वारा कम दाम रे एवं सुविधार पियाज देश भीतर को आसी पारिबो बोली सरकार पक्षरु कहा जायछि। तेबे भारतीय बजार में पियाजर उपलब्धता वृद्धि करने सहित दर ह्रास करने लक्ष्य सरकार आमदानी नियम को कोहल करिसेंती। तेबे एथिपई केतेक शर्त मध्य धार्य कराइछि एवं देश भीतर को जो पियाज आसिबो ताहाको क्वारंटाइन अधिकारी प्रथमे जांच करेंगे। नंबर 3 आसला पुणी हाईस्कूल छात्र छात्री बहुत बड़ खबर। महामारी पे 2020 छात्र छात्री पाठपढ़ा प्रभावित होइछि। तेबे शिक्षा वर्ष अधा सरी जाइथिले मध्य ए वर्ष क्लासरूम शिक्षा आगे पारि नाही। तेबे केबे ठारू आरंभ हेब से समस्त बंदरे एवं केंद्र किंबा राज्य सरकार केही भी ए विषय स्पष्ट करि पारु नाहति एवं समस्तक मुहरे एक प्रकार ताला। तेबे एभली समय 2021 रे किभली पाठपढ़ा हेब छुट्टी समय हेब कि नहीं क्लास ग्रीष्म छुट्टी दशहरा छुट्टी आदि बातिल करा कि छात्र छात्री अभिभावक शिक्षक शिक्षयित्री मध्य एमती अनेक आशंका प्रकाश पाइथिबा बेले माध्यमिक शिक्षा मंत्रालय पक्षर 2020 मसीहा लगी छुट्टी तालिका प्रकाश कराइछि एवं 2021 रे माध्यमिक विद्यालय गुड़िक 82 दिन स्कूल छुट्टी रहिबो एवं 38 दिन मे 6 रु जून 8 जाए। तेबे ग्रीष्म छुट्टी रहिबो एवं 82 दिन छुट्टी मध्य 9 दिन स्कूल उत्सव पालन कराइबो जेपरिक सरस्वती पूजा नेताजी जयंती साधारणतंत्र दिवस उत्कल दिवस स्वाधीनता दिवस गुरु दिवस गणेश पूजा गांधी जयंती एवं शिशु दिवस रही। नंबर 4 आसिला पुणी महामारी हॉस्पिटल गुड़िक नुआ नियम। सारा देश में प्रतिष्ठा लाभ कर महामारी हॉस्पिटल संबंध में महामारी परिस्थिति को नजर रखी आज सुप्रीमकोर्ट शुणाणी करिसेंती। तेबे देश में समस्त राज्य में अवस्थित महामारी डाक्तरखानार सुरक्षा संपर्क में सुप्रीमकोर्ट कड़ा निर्देश देइछंती। तेबे सुप्रीमकोर्ट द्वारा जारी कराइथिबा निर्देशावली अनुसार डाक्तरखाना गुड़िक आसंता 4 सप्ताह मध्य फायर एनओसी कहा एवं कोर्ट कहते जो डाक्तरखाना गुड़िक अग्निशम विभाग को नो ऑब्जेक्शन प्रमाणपत्र एनओसी पाइना से तुरंत से बाबद में पदक्षेप नेबा उचित एवं यही निर्देश पालन न कर डाक्तरखाना उपरे कड़ा कार्यानुष्ठान सर्वोच्च न्यायालय चेतावनी देइछंती। नंबर 5 आसिला केंद्र सरकार को बड़ घोषणा। एवं देश में नेशनल हाईवे रे बिना अटकी चलो गाड़ी तेबे देश में थिबा समस्त टोल प्लाजा रे बंद कर दिया बोली सड़क परिवहन एवं राजपथ मंत्रालय नीतीश गडकरी कहते। तेबे आसंता 2 वर्ष मध्य भारत में समस्त टोल बुथ को बंद करा बोली स्वर्ण प्रतिष्ठा सप्ताह अवसर में उद्बोधन दे मंत्री यह कहते। तेबे गडकरी आहरी कहते जे आगको टोल आदाय जीपीएस भित्तिक हेब एवं सरकार नुआ टोल संग्रह व्यवस्था को चूड़ांत करछंती एवं रूस सरकार सहयोगितार यह कार्यकारी कराइबो। तेबे देशव्यापी गाड़ी गुड़िकर बिना बाधारे चलाचल क्षेत्र यह सहायक हेब एवं
आगकू टोल संग्रह व्यवस्था एभली रहिबा जे संयुक्त बैंक अकाउंट टोल बाबद देय कटिबो एवं आउ टोल प्लाजा रे अटकिबा नै समस्त गाड़ी। नंबर 6 थरिबा ओडिशा आगामी 24 घंटा मध्य प्रबल शीत आगकू राज्य में बढ़िबा शीत तेबे आगामी 2 ରୁ 3 दिन मध्य राज्य में शीत प्रकोप बढ़िबो एवं आसंता 24 घंटा मध्य रातिर तापमात्रा 3 ରୁ 5 डिग्री पर्यंत खसिबा फल शीतर परिमाण बढ़िबा नै आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान करिछि आंचलिक विज्ञान केन्द्र। एवं उत्तर पश्चिम पटु ठंडा एवं शुष्क वायु ओडिशा को प्रवेश करुछि। यार प्रभाव में मुख्यतः उत्तर आभ्यंतरण जिला गुड़िक शीतर प्रकोप अधिक रहिबो एवं परवर्ती समय उपकूल जिला गुड़िक ठंडा अनुभूत हेबो एवं पाखापाखि 10 डिग्री तापमात्रा रहिबो बोली आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान कराइछि एवं सेहिपरि रातिरे पारद 4 ରୁ 6 डिग्री जाए खसिबार संभावना रहिछि। नंबर 7 राज्य में पुणी 4 जनक महामारी रे मृत्यु राज्य पर दुख खबर। राज्य में पुणी 24 घंटा मध्य पुणी 4 जनक महामारी रे मृत्यु घटी जहाँफल राज्य में मोट मृत्यु संख्या 1829 को वृद्धि पाई। एने राज्य सूचना और लोक संपर्क विभाग पक्षरु सूचना प्रदान करा जायछि। तेबे 24 घंटा मध्य मृत्युवरण कर महामारी संक्रमित मध्य खोर्धा जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा और पुरी जिलार जड़े लेखा प्राण होता जमापड़ी। नंबर 8 आसिला ऋण को ने बहुत बड़ खबर। ओडिशार ओम्फेड दुग्ध चाषी किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी माध्यम 3 लाख टंका पर्यंत ऋण देवार मामला व्यक्तिगत हस्तक्षेप करी चाषी स्वास्थ्य को दृष्टि रखी उपयुक्त कार्यानुष्ठान नेबापाई केन्द्र अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण को पत्र लिखि अनुरोध करछन्ती केन्द्र मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। तेबे बैंक माध्यम ओम्फेड दुग्ध चाषी मानकु किसान क्रेडिट कार्ड 3 लाख टंका पर्यंत ऋण थिबा व्यवस्था थिले मध्ये कौनसी बैंक ऋण देबाकू इच्छा प्रकाश करुनथिबा अभियोग हेउछि। तेणुकरी याकू दृष्टि रखी सही धर्मेन्द्र प्रधान अर्थमंत्री को चिठी लिखिछन्ती। नंबर 9 3 दिन पर सस्ता है सुना और रूपार दाम। आज सुना रूपा दाम सस्ता होइछि। तेबे मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज रे सुनार दाम 0.24% ह्रास पाई 50,270 टंका प्रति 10 ग्राम स्तर में कारबार करथिबा नजर को आसीछि। या पूर्व लगातार 3 दिन सुनार दाम बढ़िथिबा नजर को आसीतिला। तेबे रूपा दाम मध्य आज 0.60% ह्रास सहित 67,882 टंका प्रति किलो रे पहुंची एवं यह पूर्व सुना 1.5% अर्थात 750 टंका प्रति 10 ग्राम पर्यंत बढ़ीला। सेपरि रूपा दाम मध्य 3.5% अर्थात 2300 टंका प्रति किलोग्राम बढ़ीला। नंबर 10 मोदी को ऑल इंडिया हॉटस्पॉट स्कीम रे सृष्टि हेब 2 कोटी नियुक्ति। ब्रॉडबैंड इंडिया फोरम रे प्रेसिडेंट टीवी रामचंद्रन कहते जे पब्लिक वाईफाई मॉडल वार्निंग आगे 2 कोटी नियुक्ति सृष्टि कर सुजोग करा जाउछि। तेबे पब्लिक वाईफाई मॉडल साधारण योग्यता को तीव्र समालोचना करने स्वरूप से कहते जे सरकार अनेक वर्ष धरी धारणा अनेक प्रमाण कर आसुचंती एवं रामचंद्रन आहरी मध्य कहते जे निकट भविष्य में 30 ରୁ 40% संभाव्य वृद्धि हेबार सुजोग थिबारो एही विभाग रे रिपोर्ट सहित मोबाइल डाटा शुल्क क्रमागत भाव वृद्धि पाउछि किंतु वाईफाई हॉटस्पॉट साधारण लोकंक पई अधिक व्ययबहुल विकल्प प्रदान करिबो एवं जनसाधारण संयोग पई सुलभ माध्यम भाव में यह भत्ता होई पारे बोली से कहचंती। नंबर 11 श्रम एवं कर्मचारी राज्य बीमा विभाग परिश्रम पोर्टाल लोकार्पित कले मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग माध्यम राज्य श्रम और कर्मचारी बीमा विभाग परिश्रम पोर्टाल को लोकार्पित करने सहित 22 प्रकार ऑनलाइन सेवा को शुभारंभ करिसेंती। तेबे एही अवसर उद्घाटन दे मुख्यमंत्री कहते जे 5टी कार्यक्रम मुख्य आधार होछि वैषयिक कौशल एवं यह ही परिवर्तन मार्ग को अधिक सुगम करिबो एवं राज्य श्रम और ईएसआई विभाग द्वारा आरंभ कराइथिबा परिश्रम पोर्टाल लोकंक सेवा पई विशेष सहायक हेबो। यह सहित राज्यर सामग्रिक शिल्प अभिवृद्धि मध्य यह गुरुत्वपूर्ण योगदान रखिबा बोली कहिसंती मुख्यमंत्री। नंबर 12 आसिला एबे महिला जनधन योजना को आउ एक बड़ खबर। एबे आसिला महिला जनधन योजना को आउ एक बड़ खबर जहाँकि आपण मानक पे एक बड़ी बेस हेल्प रहबो। तो फ्रेंड्स पुणी आसियो महिला जनधन अकाउंट को टंका जहाँकि महामारी आर्थिक संकट को देखि निष्पत्ति नहीं सरकार जहाँकि आपण मानक पे बहुत बड़ा खुशी खबर। एवं यही महिला जनधन योजना पुणी समस्त महिला कि 20 कोटी हिताधिकारी पुणी
ଟଙ୍କା ଦେବା ପାଇଁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖାଯାଇଛି ଏବଂ ଏହି ମହିଳା ଜନଧନ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଏବେ ସେମିତି କିଛି ଟଙ୍କା ଦେବାର ଘୋଷଣା ହୋଇନାହିଁ, କେବଳ ସୂଚନା ମିଳିଛି ଏବଂ ଆଉ ମଧ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କିମ୍ବା ସମସ୍ତ ରାସନ କାର୍ଡଧାରୀଙ୍କୁ ପୁଣି 3 ମାସ ଅର୍ଥାତ୍ ମାର୍ଚ୍ଚ ମାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମାଗଣା ରାସନ ସାମଗ୍ରୀ ଦେବା ପାଇଁ ସୂଚନା ରହିଛି, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର। ନମ୍ବର 13, ମଡର୍ଣ୍ଣା ମହାମାରୀ ଭ୍ୟାକ୍ସିନକୁ ଅନୁମତି ପାଇଁ ଆମେରିକା ସରକାରଙ୍କ ନିଷ୍ପତ୍ତି। ଆମେରିକାର ଖାଦ୍ୟ ଓ ଔଷଧ ପ୍ରଶାସନ ବା FDA ଗୁରୁବାର ମଡର୍ଣ୍ଣା ଭ୍ୟାକ୍ସିନକୁ ଅନୁମତି ପ୍ରଦାନ କରିଛି। ତେବେ ଜରୁରୀକାଳୀନ ସ୍ଥିତିରେ ଭ୍ୟାକ୍ସିନକୁ ଅନୁମତି ଦିଆଯିବ ବୋଲି ସୂଚନା ମିଳିଛି ଏବଂ ଦେଶରେ ବଢ଼ୁଥିବା ମହାମାରୀ ଭାଇରସର ମାମଲାକୁ ନଜରରେ ରଖି ଏହି ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଛି। ତେବେ FDA କହିଛି ଯେ ମଡର୍ଣ୍ଣାଙ୍କୁ ଜରୁରୀକାଳୀନ ପ୍ରୟୋଗ ପାଇଁ ଅନୁମତି ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇଛି ଏବଂ କିଛି ଦିନ ତଳେ FDA ଫାଇଜର ଓ ବାୟୋଏନ୍ଟେକ୍ ଟିକାର ଜରୁରୀକାଳୀନ ବ୍ୟବହାର ପାଇଁ ଅନୁମତି ପ୍ରଦାନ କରିଥିଲା। ଏନେଇ FDAର ମୁଖ୍ୟ ବୈଜ୍ଞାନିକ ନମ୍ବର 14, ପୁଣି ଚର୍ଚ୍ଚାରେ ବର୍ଷା ଅନୁଭବ ବିବାଦ, କୋର୍ଟରେ ହାଜର ହେଲେ ଅନୁଭବ। ପୁଣି ଚର୍ଚ୍ଚା ଜୋର ଧରିଛି ଅନୁଭବ ବର୍ଷା ବିବାଦ। ତେବେ କୋର୍ଟରେ ହାଜର ହେଲେ ଅଭିନେତା ସାଂସଦ ଅନୁଭବ ମହାନ୍ତି ଏବଂ କଟକ SDJM କୋର୍ଟରେ ହାଜର ହୋଇ ନିଜ ପକ୍ଷ ରଖିଛନ୍ତି ଅନୁଭବ। ତେବେ ଏହାରି ଭିତରେ ଅନୁଭବ ମହାନ୍ତି ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ମିଳିଛି, ଯେଉଁଥିରେ ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଦେଶର ଆଇନ ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ସମାନ ଜଣେ ମୁଁ କୋର୍ଟକୁ ଆସିଥିଲି ଯେ ଦୋଷୀ ତାଙ୍କୁ ଦଣ୍ଡ ମିଳୁ ଏବଂ ଯେ ଠିକ୍ ଅଛି ତାକୁ ନ୍ୟାୟ ମିଳୁ। ଏଥିପାଇଁ ମାନ୍ୟବର କୋର୍ଟଙ୍କ ଉପରେ ମୋର ପୁରା ଭରସା ଅଛି ବୋଲି ଅନୁଭବ ମହାନ୍ତି କହିଛନ୍ତି। ତେବେ ସୂଚନା ମୁତାବକ ଅଭିନେତ୍ରୀ ବର୍ଷା ପ୍ରିୟଦର୍ଶିନୀ ଘରେ ହିଂସା ଓ ନିର୍ଯାତନା ନେଇ ସ୍ୱାମୀ ଅନୁଭବ ମହାନ୍ତିଙ୍କ ନାଁରେ ଅଭିଯୋଗ କରିଥିଲେ ଏବଂ ଏପଟେ ଅନୁଭବ ଛାଡ଼ପତ୍ର ଚାହୁଁଥିବା ନେଇ ଦିଲ୍ଲୀ ପଟିଆଲା କୋର୍ଟରେ ମାମଲା ରୁଜୁ କରିଛନ୍ତି। ନମ୍ବର 15, ଜାନୁଆରୀ 26ରୁ ବୟସ୍କଙ୍କୁ ମିଳିବ ନୂଆ ସାଥୀ, 24 ଘଣ୍ଟା ବାଣ୍ଟି ପାରିବେ ସୁଖ ଦୁଃଖ। ଏବେ ବୟସ୍କ ଲୋକ ନିଜର ଛୋଟ ଛୋଟ ଆବଶ୍ୟକତା ପାଇଁ ଏଣେ ତେଣେ ବୁଲିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ। ତେବେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବୟସ୍କଙ୍କୁ ସହାୟତା କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତାବିତ ନ୍ୟାସନାଲ ହେଲ୍ପଲାଇନ୍ ନମ୍ବରକୁ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏହା ଆସନ୍ତା ବର୍ଷ ଜାନୁଆରୀ 26ରୁ ଆରମ୍ଭ ହେଉଛି। ତେବେ ଏହା ଅଧୀନରେ ବୟସ୍କଙ୍କୁ ଗୋଟିଏ ଫୋନ୍ରେ ସମସ୍ତ ସହାୟତା ଉପଲବ୍ଧ ହେବ ଏବଂ ସେମାନେ ନିଜର ଭତ୍ତା ଏବଂ ପେନ୍ସନ୍ ମାମଲାକୁ ନେଇ ଏହି ଜରିଆରେ ଅଭିଯୋଗ କରିପାରିବେ। ତେବେ ଏହା ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ଦେଶରେ 10ଟି ରାଜ୍ୟରେ ବୟସ୍କଙ୍କ ପାଇଁ ଏହି ହେଲ୍ପଲାଇନ୍ ନମ୍ବର ଆରମ୍ଭ ହେବ। ପରେ ସବୁ ରାଜ୍ୟରେ ଏହି ହେଲ୍ପଲାଇନ୍ ନମ୍ବର କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ହେବ। ତେବେ ଜୁଲାଇ 2020ରେ ଏହି ସେବା ଆରମ୍ଭ ହେବାକୁ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ମହାମାରୀ ଯୋଗୁଁ କାମରେ ପଛାଇ ଯାଇଥିଲା। ତେବେ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ଏଥିପାଇଁ 14567 ଟୋଲ୍ ଫ୍ରି ନମ୍ବର ଏବେ ଜାରି କରିଛି। ନମ୍ବର 16, ସବୁ ହସ୍ପିଟାଲରେ ହେବ ଅଗ୍ନି ନିରାପତ୍ତା ଅଡିଟ୍ କମିଟି ଗଠନ ପାଇଁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ। ଦେଶର ସମସ୍ତ ରାଜ୍ୟ ଓ କେନ୍ଦ୍ରଶାସିତ ଅଞ୍ଚଳରେ ଥିବା ହସ୍ପିଟାଲରେ ସରକାରୀ ବେସରକାରୀ ସହିତ ମହାମାରୀ ହସ୍ପିଟାଲ ଅଗ୍ନି ନିରାପତ୍ତା ଅଡିଟ୍ ହେବ। ତେବେ ଏଥିପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କୁ ଏକ କମିଟି ଗଠନ କରିବାକୁ ଶୁକ୍ରବାର ଦିନ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଛନ୍ତି ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ଏବଂ ଏହା ସହ ହସ୍ପିଟାଲଗୁଡ଼ିକରେ ଅଗ୍ନି ନିରାପତ୍ତା ଉପରେ ଟିକିନିକି ନଜର ରଖିବା ପାଇଁ ନୋଡାଲ ଅଫିସର ନିଯୁକ୍ତି କରିବା ପାଇଁ କୋର୍ଟ କହିଛନ୍ତି ଏବଂ ଯେ କି ଉତ୍ତରଦାୟୀ ରହିବେ ଏବଂ ଏଥିପାଇଁ ସର୍ବୋଚ୍ଚ କୋର୍ଟ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କୁ ଗାଇଡଲାଇନ୍ ତିଆରି କରିବାକୁ କହିଛନ୍ତି। ଏଥିସହ ଡାକ୍ତର ଏବଂ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକର୍ମୀଙ୍କୁ କାମ କରିବାର ବିରତି ରଖିବାକୁ କହିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏପ୍ରିଲ ମାସରୁ ମହାମାରୀ ପାଇଁ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକର୍ମୀ ଅନବରତ ସେବା ଯୋଗାଇ ଆସୁଛନ୍ତି, ତେଣୁ ଗୋଟିଏ ଶୃଙ୍ଖଳା ତିଆରି କରିବାକୁ କହିଛନ୍ତି କୋର୍ଟ। ନମ୍ବର 17, ମୋଦି ସରକାରଙ୍କ ନୂଆ ଯୋଜନା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବଦଳିବାକୁ ଯାଉଛି ଭାରତୀୟ ରେଲର ଚିତ୍ର। ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ବଦଳିବାକୁ ଯାଉଛି ଭାରତୀୟ ରେଲୱେ। ତେବେ ଏଥିପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତି ହୋଇଗଲେଣି ମୋଦି ସରକାର ଏବଂ ରେଳ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ଏନେଇ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଡ୍ରାଫ୍ଟ ଜାରି କରିବା ବୋଲି ସୂଚନା ମିଳିଛି। ତେବେ ନ୍ୟାସନାଲ ରେଳ ପ୍ଲାନ୍ରେ ଭାରତୀୟ ରେଳର ଢାଞ୍ଚା ବଦଳିବାକୁ ଯାଉଛି। ଏଥିସହିତ ନୂଆ ବୁଲେଟ୍ ଟ୍ରେନ୍ ପରିଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଷ୍ଟେସନଗୁଡ଼ିକରେ ଓଲ୍ଡ କ୍ଲାସ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯୋଜନା ରହିଛି। ତେବେ ନୂଆ ରେଳ ଯୋଜନା ଅନୁସାରେ 2030 ସୁଦ୍ଧା ନୂଆ ବୁଲେଟ୍ ଟ୍ରେନ୍ ପରିଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଷ୍ଟେସନଗୁଡ଼ିକରେ ଓଲ୍ଡ କ୍ଲାସ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତ ପାଇଁ ଯୋଜନା ରହିଛି। ଏହା ବ୍ୟତୀତ ରେଳ ଇନଫ୍ରାଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚରକୁ ବିଶ୍ୱସ୍ତରୀୟ ପ୍ରସ୍ତୁତି କରିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଯୋଜନା ହୋଇଛି। ତେବେ ଏହି ଯୋଜନା ଅନୁସାରେ ଦେଶରେ ରେଲୱେର ଚିତ୍ର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବଦଳିଯିବ। ନମ୍ବର 18, ଆସିଲା ଏବେ କାଲିଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ଏବେ ଆସିଲା କାଲିଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ଖବରଟି ବେଶ୍ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ରହିବ। ତେବେ ଆସୁଛି ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର କାଲିଆ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା, ଯାହାକି 55 ଲକ୍ଷ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ଖବରଟି ବେଶ୍ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ରହିବ ଏବଂ ଏହି ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଯାଞ୍ଚ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସରିବାକୁ ଯାଉଛି ଏବଂ ଏଥିରେ ସମସ୍ତ ଯାଞ୍ଚ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସରିଲେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସରିଲା ପରେ ସମସ୍ତ ଯୋଗ୍ୟ କିମ୍ବା ସମସ୍ତ 55 ଲକ୍ଷ ଯୋଗ୍ୟ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ଚୟନ କରି ଟଙ୍କା ଦେବାର ସୂଚନା ମିଳୁଛି। ତେଣୁକରି ଆପଣମାନେ ଆଉ କିଛି ଦିନ ଅପେକ୍ଷା କରି ରହିଥାନ୍ତୁ ଏବଂ ଆଉ ମଧ୍ୟ ସୂଚନା ମିଳୁଛି କି ଏଥିରେ ସମସ୍ତ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ଏହି ଡିସେମ୍ବର ଶେଷ ସପ୍ତାହ କିମ୍ବା ଜାନୁଆରୀ ପ୍ରଥମ ସପ୍ତାହରୁ ଟଙ୍କା ଦେବାର ସୂଚନା ମିଳିଛି। ତେଣୁକରି ଆପଣମାନେ ଏବେ ନିଶ୍ଚିତରେ ଥାନ୍ତୁ ଏବଂ ଯେଉଁଦିନ ଏହି ଟଙ୍କା ଦେବାର ତାରିଖ ଘୋଷଣା ହୋଇଯିବ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଜଣାଇଦେବୁ। ତାକୁ ଦେଖି ଆପଣ କନଫର୍ମ ହୋଇଯିବେ।